सब्सक्राइब कीजिए होम्योपैथिक कॉलेज चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट होम्योपैथिक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम होम्योपैथिक डॉक्टर गुलाम शबीर हुसैन। आज मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेके आ रहा हूँ जो कि नज़ले और ज़ुकाम में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकती है। ये बायो कॉम्बिनेशन 5 जिसका मैं आज आपको ज़िक्र करूँगा। इससे पहले कि मैं आपको नज़ले और ज़ुकाम के बारे में कुछ बताऊं, आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरी इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और पसंद आ जाए तो लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए मैं आपको बताता हूं बायो प्लस जन 5 जो कि नज़ले और ज़ुकाम के लिए बहुत अहम दवाई है। इसके बारे में बताऊं कि नज़ला और ज़ुकाम क्या होता है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि नज़ला और ज़ुकाम ख़ुसूसी तौर पे जिस सर्दी के मौसम में ज़्यादा होता है। सर्दियों में इसकी तकलीफ़ ज़्यादा होती है। नाक से पानी का अखराज होता है और नाक के अंदर की झिल्लियों की सोजिश बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से मौसमी एलर्जी इसके ऊपर ज़्यादा असर अंदाज होती है और मरीज़ को छींकें शुरू हो जाती हैं, नाक से पानी शुरू हो जाता है और इसी तरह बाज़ औक़ात हलक में बलगम गिरना शुरू हो जाती है और साथ ही मरीज़ को खांसी शुरू हो जाती है। छाती में जुकड़न जिसको हम रैटलिंग कफ बोला जाता है वो हो जाती है और इससे सीने में दर्द, बुखार, नज़ला ज़ुकाम साथ ही हो जाता है। ऐसे में आप बायो प्लस जे नंबर 5 का इस्तेमाल मरीज़ को करवा के आप मरीज़ को फ़ायदा दे सकते हैं। आइए मैं आपको बताता हूं कि बायो प्लस जन किन बायोकेमिक मेडिसिन का मरकब है जिससे हमें केरे और नज़ले को इतना ज़्यादा फ़ायदा हासिल होता है। बायोकेमिक 5 में 4 ऐसी मेडिसिन का मरकब है जिसमें फेरमफास, कालीम्योर, नाइट्रम्योर और काली सल्फ 3-3x में एक मरकब बनाया गया है जो कि नज़ले और केरे में बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। नाक की झिल्ली की सोजिश को दूर करता है, एलर्जी को दूर करता है और छींकें जो मरीज़ को बहुत ज़्यादा आती हैं उनको फ़ायदा देता है। मरीज़ को बुखार में बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होती है। आप जब भी कभी केरे और नज़ले में मुब्तला हो जाएं तो फ़ौरन आप बायो प्लस जन 5 का इस्तेमाल करें। चलिए मैं आपको इसका तरीका भी बताता हूं। अगर बच्चा है तो 2 टैबलेट दिन में 3 से 4 दफ़ा इस्तेमाल करवाई जा सकती हैं और अगर बड़ा आदमी है तो आप इसकी 4 टैबलेट दिन में 4 दफ़ा इस्तेमाल करवा के मरीज़ को काफ़ी फ़ायदा दे सकते हैं। आज की मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो आप अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम।